मेरा क्वेश्चन आप तीनों से है, विपुल जी, परिणीति एंड अर्जुन. आप सब लोग इस इंडस्ट्री का हिस्सा हैं, और अगर इस इंडस्ट्री में कुछ भी हो रहा है तो हम आपसे वो क्वेश्चन पूछना चाहेंगे. जी जी पूछो. हाल ही में जो तनुश्री ने आरोप लगाए हैं, दत्ता ने आरोप लगाए हैं नाना पाटेकर पे, सिर्फ ये जानना चाहूँगी, आपने ट्वीट भी किया है परिणीति, आपने सपोर्ट भी किया है, क्या आपको लगता है ये एक मी टू मूवमेंट इंडिया स्टार्ट होने वाला है? क्या आपको लगता है और अदाकाराओं को सामने आकर के इस बारे में बात करनी चाहिए? आपका ओपिनियन, अर्जुन जी आपका, एंड विपुल सर आपका. ऑनेस्टली आई रियली होप कि ये मी टू मूवमेंट का स्टार्ट नहीं है, क्योंकि इसका मतलब ये होगा कि ऐसी बहुत सारी स्टोरीज़ हैं, एंड आई रियली होप ये फर्स्ट एंड लास्ट स्टोरी है, अगर ये सच है तो. सो आई रियली होप दिस इज़ नॉट द स्टार्ट. हैविंग सेड दैट, अगर कोई भी विक्टिम्स हैं, स्पेशली वुमेन इन दिस इंडस्ट्री, एक्ट्रेसेस, अगर किन्हीं के साथ भी ऐसा कुछ भी हुआ है, I said it in my tweet also, I want every woman out there to come out there and speak, because if they don't speak now, they will forever be suppressed. And personally, I've never gone through such an experience, but God forbid, agar ye mere saath hua hota, I would have never kept quiet. So which is why I don't think keeping quiet is the solution ever. This is something very serious that has happened to somebody. If it has happened, again main bol rahi hu, if it has happened, I'm not taking sides because I wasn't there, so I don't know. But if it has happened, it is the worst thing that can happen to a woman. If we can't feel protected in our industry, in our country, then how can I live? How can I do anything? How can I work? So I hope this is all untrue. I hope this has not happened to her. But if it has, then we will all support her. Not only the women, I think all the men are also going to support her. And I really hope this is not the start of a big movement, because it will be terrible if there are more stories like this. I think meri do behne hain is industry mein, aur industry chhodiye, meri do behne yahan pe kaam kar rahi hai, meri aur teen behne bhi hain. As a human being who has sisters, as a human being, I would, in living in this country, I would want that any woman feels safe. अभी क्या है ना, ये शोर शराबे में, ये चर्चे में एक चीज़ मिस हो रही है कि हम देख रहे हैं कि फिल्म इंडस्ट्री है या ये है, ये सब जगह होता है, वो रियलिटी है. आज एक लड़की ने वो हिम्मत दिखाई है कि उसने चर्चा शुरू की है, एक सच्चाई लाने की कोशिश की. अगर वो सच्चाई है तो ज़रूर शी विल विन. वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट, वी हैव टू लर्न टू लिसन फर्स्ट. प्रॉब्लम क्या है ना, हम शोर शराबा चालू कर देते हैं, हम सुनते ही नहीं, तो लोगों को डर लगता है कि यार ये तो बात का पतंगड़ बन जाएगा. दैट गर्ल हैज़ कम आउट एंड स्पोकन अबाउट समथिंग दैट वाज सो, that is so dreaded that you think a million times in this country before coming out and speaking about it. So she deserves to be heard before being judgmental, before taking sides, before pointing fingers, before making it a debate, before making it about will this be a movement, will we do that. You have to listen, you have to respect what has happened, you have to understand. Humko process karna padega. Ye hum sab pe ungli uthai gayi hai, ye film industry pe nahi hai, aapke profession mein bhi hota hoga ye, par kisi ne aaj tak baat nahi ki, kyunki print mein aur media mein wo charcha nahi hoti. हिंदुस्तान के कोने कोने में ये इशू है. वी ऑल हैव टू इंट्रोस्पेक्ट एज ह्यूमन बींग्स, एज मैन, वी हैव टू गिव इक्वालिटी टू वुमेन, वी हैव टू अलाउ अ सेफ वर्किंग एनवायरमेंट. आई फील सो प्राउड इन दिस एनवायरमेंट वेर आई सिट विद ऑल ऑफ यू ऑल, देयर आर मोर वुमेन देन मेन हियर ऑन अ डेली बेसिस व्हेन आई डील विद द मीडिया. हम जब सेट पे होते हैं, आज देयर आर असिस्टेंट्स हु आर गर्ल्स, आई फील सो हैप्पी देयर आर टेक्नीशियंस हु आर गर्ल्स, बट वी हैव टू क्रिएट दैट एनवायरमेंट वेयर वी अलाउ दिस टू बी अ कंट्री वाइड सिचुएशन. यस, आवर इंडस्ट्री हैज हैड दिस मोमेंट, and we need to introspect, there is no two ways about it. Hame sunna padega, samajhna padega, dhyan dena padega, and we have to make sure aisi kahani agar maujood hai, they should all feel safe to speak about it. But at the end of the day, we have to stop making noise about it for the wrong reasons. If we are making noise, we must make noise for the right reasons, and we all are part of a country and a community. So don't point fingers at anybody. We all need to make sure that we don't allow this to happen to anybody ever again, otherwise we are all failing on a daily basis. See, as far as this case is concerned, or any such case is concerned, I believe जब जिस इंसान को सच्चाई ना पता हो, उसे अपना ओपिनियन देना नहीं चाहिए, क्योंकि इसमें दो लोग इन्वॉल्व हैं, और अगर आपका ओपिनियन गलत है तो आप किसी ना किसी इंसान के साथ नाइंसाफी कर रहे हो. What I feel is very important is that this should be investigated by cops on a very very urgent basis. And once we realize what is right in this case, after that everybody has to stand up and
and follow up and make sure that the right justice is done to the person who has suffered. And it could be anybody. But before that, मैंने कहीं कुछ सुना, मैंने कहीं कुछ पढ़ा, मैंने कहीं कुछ देखा और मैंने एक जजमेंट बना के कुछ बोल दिया, वो मुझे लगता है कि हम किसी ना किसी के साथ नाइंसाफी करेंगे और वो नहीं होनी चाहिए, because it's a very important issue between two people, and whomsoever is wrong, that cops must find out. And once you find out, then there should be no stopping in making sure that the guilty is punished very, very severely. We'll have the last question for the evening. This will be the last question. तरह से सारे companies में sexual harassment को लेके एक policy बनी है, क्या हमारे film industry में ऐसी policy है? और अगर नहीं है तो क्या बननी चाहिए और क्या चीजें होनी चाहिए? आपको as a senior director और काफी time से आप हैं industry में, आपको क्या लगता है क्या steps होने चाहिए? देखिए, मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि film industry के अंदर दो industries हैं. एक वो industry है जो genuine filmmakers, artists, genuine technician इन सब की बनी हुई है. वहाँ पे ये इश्यूज नहीं होते. एक और इंडस्ट्री है जहाँ पे हर तरीके का स्कैम होता है और ये सारी वारदातें वहाँ होती हैं. इसीलिए आप कभी ये नहीं सुनते कि किसी बड़े फिल्म मेकर के साथ, कभी कभी कोई किस्सा कहीं भी हो सकता है, लेकिन आप अगर इतने सारे बड़े फिल्म मेकर ये सब कर रहे होते या एक्टर्स ये कर रहे होते तो फिर तो ये रोज़ छपता. तो इंडस्ट्री में भी एक जो genuine filmmakers, genuine लोगों की industry है, वहाँ पे ये सब नहीं होता. जो scamsters वाली industry है, उसको आप कुछ कर नहीं सकते, क्योंकि वो कौन सी film कब बनाते हैं और कब release होती है, ये किसी को पता भी नहीं होता. साल में 250 filmें release होती हैं, आपको 50, 60, 70 filmों के ऊपर पता भी नहीं होगा कब कौन सी film आई और चली गई. अब वो एक अलग ही दुनिया है, और वो दुनिया में कोई भी लड़की ना फंसे, ये हमारी प्रार्थना भी होती है और हम कोशिश भी करते हैं. इनफैक्ट कुछ टाइम पहले मुंबई मिरर में एक आर्टिकल भी आया था, जब हमारे जो को प्रोड्यूसर हैं आशीन शाह, उन्होंने ऐसा एक रैकेट देखा होते हुए और वो उन्होंने उनको पकड़ा, उनके पीछे दौड़े भी, सब कुछ हुआ था. तो जो हमारी इंडस्ट्री के अंदर लोग हैं, हम पूरी कोशिश करते हैं कि ये सब ना हो, बट जो दूसरा जो एक लेयर है उसको हम कुछ नहीं कर सकते. मेरा आखिरी सवाल है देवाशीष जी और जयंती भाई से. हाँ.